हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू आवर चैनल स्टूडेंट्स किचन। आज हम आपके लिए एक ऐसी हर्बल चाय की रेसिपी लेके आए हैं जो कोरोना के लॉकडाउन में आपके बहुत ही काम आने वाली है। जी हाँ, ये चाय तो एक है लेकिन इसके फ़ायदे अनेक हैं। ये बिल्कुल एक रामबाण है। ये चाय खांसी में भी काम आती है, सर्दी में भी काम आती है, ज़ुकाम में भी काम आती है और अगर आपके गले में ख़राश है तो उसमें भी बहुत ही काम करती है। तो आज ही आप ये चाय बनाएं और जैसे ही किसी को ये लक्षण नज़र आता है आपके घर में, आप तुरंत ये चाय उसको पिलाएं। तो देर किस बात की, फिर आइए जल्दी से इसे बनाते हैं। इसके लिए हमें लेना है 1 इंच अदरक का टुकड़ा, 15 काली मिर्च, 3 लौंग, 2 हरी इलायची, 1 टीस्पून मंगरेल या कलौजी जिसे ब्लैक सीड कहते हैं, 1 टीस्पून अजवाइन, 1 टीस्पून चाय पत्ती और 1 टीस्पून हल्दी, 2 टीस्पून नमक और 3 टेबल स्पून शुगर यानी कि चीनी। अगर आपके पास ब्लैक साल्ट हो तो आप काला नमक लें और अगर आपके पास गुड़ हो तो आप चीनी की जगह पे गुड़ लीजिएगा। अदरक, लौंग, इलायची और काली मिर्च को आप एक इमामदस्ते में कूट लेंगे। एक टी पैन लेंगे, उसमें 6 कप पानी डालेंगे और फिर इसे गैस के चूल्हे पे चढ़ा देंगे। फिर आप अपने सारे मसाले पैन में डाल देंगे और चाय को उबलने के लिए छोड़ देंगे। तो अगर आप हमारे चैनल पे आप नए हैं और पहली मर्तबा देख रहे हैं तो आप हमारे चैनल स्टूडेंट्स किचन को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। साथ में नोटिफिकेशन पाने के लिए घंटे का बटन ज़रूर दबाएं। साथ में आप लाइक करें और कमेंट करके बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। एक मर्तबा जब पानी में उबाल आ जाए यानी कि पहला बॉयल आ जाए, तब आप गैस की फ्लेम को आप लो टू मीडियम कर देंगे और कम से कम 5 मिनट तक आपको इस चाय को पकाना है। पाँच मिनट के बाद आप गैस की फ्लेम को बंद कर लें और चाय को नीचे उतार लें। आप इस चाय को बगैर लेमन के और लेमन के साथ सर्व कर सकते हैं। आप इस चाय को दिन में 2 मरतबा कम से कम 1 गिलास या आधा गिलास के बराबर ज़रूर पिलाएं और अगर प्रॉब्लम ज़्यादा हो तो आप इसको दिन में 3 मरतबा भी ले सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग स्टूडेंट्स किचन।